दोस्तों आज हम आए अलीगढ़ से जट्टारी, लगभग 65 किलोमीटर दूर है और यहाँ पे 3-3 टन की मित्सुबिशी इलेक्ट्रिक की हम ही ने मशीनें इंस्टॉल की थी। आप देख सकते हो, कस्टमर कह रहे हैं इसको हम ऑन करते हैं तो 2-3 मिनट बाद इंडोर भी बंद हो जाता है। तो हमने ऑन करके बाहर आए आउटडोर के पास में, तो आप देख सकते हो बीप साउंड दे रहा है और ये जो बीप साउंड आता है वो फेस रिवर्स का आता है या फिर फेस मशीन को एक नहीं मिल रहा हो। तो हमने इसके फेस को चेंज करके चला करके देखा, फिर भी वही दिक्कत थी, लेकिन बीप साउंड हट गया था। तो हमने बाद में हमने बल्ब होल्डर से इसको चेक किया तो आप देख सकते हो न्यूट्रल टू फेस पे तो 220 सप्लाई से ये जल रहा था, लेकिन फेस टू फेस हमने चेक किया तो इसमें एक फेस नहीं आ रहा था। आप देख सकते हो ये बीच वाला फेस नहीं आ रहा है, बाकी न्यूट्रल से हम तीनों फेसों पे देख रहे हैं तो बल्ब जल रहा था। तो हमने जब चेक करवाया इलेक्ट्रीशियन को बुला करके तो खम्भे से इनका फेस उड़ा हुआ था। जब हमने फेस को लगवाया और चला करके चेक किया तो कोई भी बीप साउंड नहीं था और तीनों मशीनें हमारी एकदम ओके चल रही थी। वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए।